गाइस ये स्कैरी नाम का लड़का मेरा बहुत ओल्ड फ्रेंड है और इसे ब्लिज़र्ड और शैडो फ्रूट चाहिए था, तो मैंने इसे फ्री में ब्लिज़र्ड और शैडो फ्रूट दे दिया है। अगर आप लोगों को भी इसी तरह फ्रूट्स चाहिए फ्री में तो फटाफट से मेरे 200 सब्सक्राइबर्स करवा दो, उसके बाद मैं गिव अवे करने वाला हूँ फ्रूट्स का। सो एंजॉय कर भाई। एंड शाउट आउट टू RIP शैडो, उसने मुझे 2 रोबक्स की डोनेशन दी है एंड थैंक यू भाई सो मच।